हरे भरे जंगल में एक बिल्ली और एक कुत्ता रहते थे। बिल्ली बोली, म्याऊं म्याऊं। कुत्ता बोला, भौं भौं। पहले दोनों डरते थे, फिर उन्होंने खेलना शुरू किया। एक दिन गेंद झाड़ी में फंस गई। कुत्ते ने गेंद निकाली। बिल्ली खुश हो गई। बिल्ली ने कहा, धन्यवाद। कुत्ते ने पूंछ हिलाई। अब दोनों रोज साथ खेलते हैं और अच्छे दोस्त बन गए।